हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम भाइयों। देखो मैं सफ़र में था, मुल्तान से थोड़ा सा बाहर निकला हुआ था। ये मेन रोड है, तो चलते हुए रात को, वैसे मेरी बाइक भी थोड़ी सी थकी हुई है तो इसकी चैन टूट गई है। रात के 12 का टाइम है, सारी दुकानें बंद हैं। ये ट्रकों की मार्केट है मुल्तान की। तो मैं यहाँ अब रुका हूँ, मेरी मोटरसाइकिल की चैन का लॉक टूट गया। तो आप अब देखेंगे कि मैं इसका क्या जुगाड़ करने वाला हूँ। लॉक तो कहीं से मिल नहीं रहा, मजबूरन इसको कोई जुगाड़ करेंगे। आप हमारे साथ रहिएगा। ये चैन है, ये वेल्डिंग का रॉड है। ये भी मैंने रॉड का मसाला उतार के साफ़ किया। तो अभी मैंने इसको नाप लिया कि ये इतना लगेगा। इसको फिर मैंने बेंड करना है। 2 प्लास का काम है। एक से पकड़ लिया, प्लास भी इन भाई के बहुत नाजुक है। दूसरे से बेंड करना है। ये देखिए, ऐसे तो मेरा काफ़ी ज़ोर लग रहा है। ये बैंड हो गया, ये बहुत ही ज़्यादा बैंड हो गया। इसको थोड़ा सा सीधा करेंगे, फिर दोबारा दूसरी साइड भी बैंड। ये देखिए, एक साइड बन गया हुक। ये अब मैं चैन चढ़ा रहा हूँ। तो चैन चढ़ गई है। ये दूसरा हिस्सा चैन का, ये इधर वाला हिस्सा। इनको अब नापेंगे पहले कि कितने भाई पे लाख लगेगा। मेरे पास कोई और भाई भी नहीं है फ़ोन पकड़ने के लिए, थोड़ी सी तंगी का। ये इसको यूँ रखते हैं, शायद आपको नज़र आ जाए। 1 मिनट ऐसे रखेंगे। ये चीज़ यहाँ से बैंड होगा, तो फिर से प्लास का काम है। ये इधर रखेंगे। इधर अब ये बैंड होगा। एक हुक बना हुआ, ये चीज़ ऐसे बनना तो थोड़ा सा टेढ़ा है। इसको सीधा करेंगे फिर ही फिट होगा। तो ऐसे सीधा, थोड़ा सा टेढ़ा फिर हो गया। थोड़ा सा चने पहले लगा कर देखते हैं, हमारे साथ दीजिएगा। ये देखिए कैसे लगेगा। फ़ोन को नीचे रखेंगे, लग तो गया, लेकिन अब इसको हमने बैंड भी करना है। तार छोटी है, बड़ी लेनी पड़ेगी। तो इसको भी हम यूँ रखते हैं। बहुत तंग होकर काम करते हुए
देखें जी अल्हम्दुलिल्लाह हमने दस्ती चैन लॉक तैयार की। देखें तार लगाई है। यहाँ ट्रकों वाली मार्केट में से एक तार का टुकड़ा मांग कर वो वेल्डिंग राड जो होता है उसको साफ किया है। तो दस्ती लॉक तैयार किया है। अभी हम उसको घुमा कर देखते हैं कि हटता तो नहीं। ठीक हो गया है। चलो आसरा हो गया। आराम आराम से घर जाएंगे और फिर इसके बाद सुबह इसको नया लॉक लगाएंगे। इंशाल्लाह मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। हमेशा हमारे साथ रहिएगा। हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।